ये देख लो इसको, ये है छठवा बार। देने नहीं दिए। हाँ, पता नहीं आज इस पे इतना रिकॉर्ड तोड़ जमाई क्यों आ रहा है। मैं जब दोपहर में बैठा था तब मेरे को सिर्फ 2 बार आया था, यह भी इसको बैक टू बैक ये 7वां बार है। आज पता नहीं इसको क्या हो गया है जो इतना ज्यादा जमाई आ रहा है। यॉर्निंग कर रही है इतना ज्यादा। क्या कर रही है? यॉर्निंग। यॉर्निंग कर रही है। सो गाइज, दिस इज अ न्यू ट्रेंड। बैक टू बैक 5-6 बार 7-8 बार यॉर्निंग करके दिखाओ तो मान जाएंगे। ये है यॉर्निंग चैलेंज, जो कि नेचुरल होना चाहिए, आर्टिफिशियल नहीं। आर्टिफिशियल कैसे आ जाएगा किसी को? ऐसे आता है। ये देख लो इसको, ये है 10वीं बार। तो मत, नहीं हुआ मेरे को फिर। कोई बात नहीं, अब तो ये जानबूझ के कर रही है ऐसा लग रहा है मेरे को। आप कैमरा रखोगे तो चेक कर लेना। कोई बात भी आ रहा है नहीं। मेरे